हरे भरे जंगल में नीलकंठ उड़ान भरता है। पंख जीवंत नीले और सुनहरे रंग से चमकते हैं। इसका मधुर गीत पेड़ों के माध्यम से गूंजता है। प्रकृति के आनंद का एक सिम्फनी। जंगल के जानवर रुक जाते हैं, उनके सिर आकाश की ओर झुके हुए हैं, मनमोहक धुन से मोहित। पक्षियों का एक कोरस शामिल होता है, उनकी आवाजें नीलकंठ के गीत के माध्यम से बुनी जाती हैं, जो एक सामंजस्यपूर्ण मिश्रण बनाती हैं। सूर्य की रोशनी चंदवा से छनकर आती है, जो जंगल के विस्मित दर्शकों के ऊपर की ओर मुंह को रोशन करती है। वन एक साथ सांस लेता है, नीलकंठ के संगीत से मंत्रमुग्ध, शुद्ध साझा आनंद का क्षण। तूफान के बाद आसमान साफ हो जाता है, जिससे एक लुभावनी इंद्रधनुष दिखाई देता है। रंगों का एक जीवंत चाप क्षितिज को चित्रित करता है, आशा का प्रतीक। नीलकंठ ऊपर देखता है, उनकी आंखें इस दृश्य को देखकर विस्मय से फैल जाती हैं। सौंदर्य में डूबते हुए नीलकंठ के होंठों पर एक कोमल मुस्कान छा जाती है। इंद्रधनुष आकाश में फैला हुआ है, पृथ्वी और सपनों के बीच एक पुल। नीलकंठ का हृदय आनंद से भर जाता है। एक शुद्ध शांति का क्षण। एक शांत आकाश के नीचे जंगल पनपता है, जो जीवंत जीवन और एक आदर्श दिन के वादे से भरा है। अचानक आसमान भयावह हो जाता है, क्योंकि एक भयंकर तूफान उतरता है, जो बेखबर जंगल पर अपना कहर बरपाता है। इंद्रधनुष दो भागों में टूट जाता है। इसके चमकीले रंग तूफानी आसमान में टूटे हुए सपनों की तरह बिखर जाते हैं। अब बारिश कभी नहीं रुकेगी, फूल मुरझा जाएंगे, नदी सूख जाएगी, जानवर चिल्लाते हैं, घबराहट फैल रही है। भव्य पहाड़ उठते हैं, नीले पत्थर सूरज के नीचे चमकते हैं। नीलकंठ पर्वत से झरने चांदी की बूंदों की तरह गिरते हैं। मैं विशाल आकाश में उड़ता हूं, मेरे ऊपर स्वतंत्रता की भावना छा जाती है। ऊपर और ऊपर दुनिया मेरे नीचे खिंचती है। जैसे जैसे मैं ऊपर चढ़ता हूं, हवा पतली होती जाती है। पहाड़ अब बस शांत विशालकाय है। ऊपर नीलकंठ के पंख प्रकाश से चमकते हैं, जो स्वर्ग को चित्रित करने की तैयारी कर रहे हैं। यह विशाल विस्तार में जीवंत रंग बुनता है, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, इंडिगो, बैंगनी। धीरे धीरे जादुई ढंग से इंद्रधनुष आकार लेना शुरू कर देता है, जो आकाश में धनुषाकार होता है। सुधरा हुआ इंद्रधनुष चमकता है, अब पहले से कहीं अधिक चमकदार और लुभावनी। खुशी हरी भरी जंगल में लौटती है, घने चंदवा से धूप छनकर आती है। जंगल के जानवर मुड़ते हैं, उनकी आंखें आश्चर्य और राहत को दर्शाती